सीजनाल इन्फेक्शन काश एवं थंडा समय प्रायतः गुड़ खावाई कहुए। एक आज नुहे बरम के अनादि समय रही आसी। गुड़ को रोग इम्यूनिटी बूस्टर खाद्य भाव में देखा जाए। लोक मैंने या जुआणी सहित नहीं था। लोक मैंने अनेक उपाय गुड़र व्यवहार करते, जेपरिक गुड़ सरबत, गुड़ चा एवं गरम पानी सहित गुड़ पी था। किंतु आपण केबे भाबिछंती कि गुड़ कहीं एक इम्यूनिटी बूस्टर भाव काम करे? तेबे आसंतु जानिबा गुड़र किछि उपकारिता विषय। गुड़ विषय विशेष कथा हेउछि एहाकु खाइबा द्वारा शरीर में उत्ताप बढ़ी थाए। यह आपणक शरीर समस्त अंग को शक्ति जोगाई थाए एवं ऋतु परिवर्तन सहित शरीर को रोगरू रक्षा करिबारे सहाय्य करथाए। यह व्यतीत यह शरीर बाह्य एवं आभ्यंतरीण तापमात्रा मध्य संतुलन सृष्टि करिबारे सहाय्य करे, जहाद्वारा पागरे हठात परिवर्तन हेतु आपण असुस्थ न होती। गुड़ आंटी बैक्टेरिया गुण में भरपूर एवं शरीर में फुला को रोकबारे सहाय्य करे। एही कारणरू थंडा एवं काश हेले याकू खाइबा लाभदायक होता है। यह गला जंत्रणा सहित अनेक समस्या को ह्रास करिथाए। यह व्यतीत यह मुंड बिंधा एवं दुर्बलता पाई मध्य सहायक होता है, कारण गुड़ में आयरन थाए एवं यही आयरन लाल रक्त कणिका को बढ़िबारे सहाय्य करिथाए। गुड़ हेउची एंटीबैक्टेरियल। यह टी सेल्स को प्रोत्साहित करे एवं शरीर को सीजनाल संक्रमण रक्षा करिथाए। यार अर्थ हेउची आपण गुड़ खाइबा द्वारा अनेक सीजनाल रोगरू रक्षा पाई परिबे, जेपरिक हठात स्वाइन फ्लू हेबा, सुखिला काश एवं कफजनित रोग रे मध्य गुड़ खाइबा अनेक उपाय रे लाभदायक होता है। आगकू शीत ऋतु आसुची, तेणु आपण निज खाद्य रे निश्चय भाव में गुड़ सामिल करंतु।